वाओ, क्या घर है ये, प्यारे प्यारे बच्चों का घर। वाओ किचन, वाओ ट्रक, वाओ ये बच्चों का स्कूल है। वाओ, इसमें सानवी वीर स्कूल जाएंगे पढ़ने। क्या इसमें टीचर हैं? क्या इसमें टीचर हैं? देखते हैं बच्चों की स्कूल में टीचर। अरे टीचर हैं इसमें? अभी बच्चे स्कूल नहीं आए क्या? नहीं। अभी टाइम नहीं हुआ है स्कूल का? अच्छा अच्छा, ठीक है, बच्चे आ जाएंगे ना। तो क्या पढ़ाएंगे, ABCD? ओके, चलते हैं बच्चों के घर, देखते हैं बच्चे उठे हैं कि नहीं। देखते हैं बच्चे की बड़ी बहन क्या कर रही है। अरे सुबह हो गई है, बच्चों को उठाओगी नहीं क्या? बड़ी बहन हो तो बच्चों को उठाओ ना। मुझे स्कूल नहीं जाना। नहीं, जब स्कूल नहीं जाओगे तो डॉक्टर कैसे बनोगे? तुम्हें स्कूल जाना। नहीं चलो, जब नहीं जाओगे अच्छे बच्चे स्कूल जाते। चलो। नहीं जाना, मुझे स्कूल नहीं जाना। नहीं, जब नहीं जाओगे तो नहीं जाओगे तो डॉक्टर कैसे बनोगे? चलो जल्दी उठो। नहीं जाना हम लोग तो स्कूल। अरे स्कूल नहीं जाओगी तुम लोग? अच्छा, स्कूल जाओगी तो हम लोग तुमको टॉय दिलाएंगे, है ना यसी? हाँ। इनको टॉय दिलाया जाएगा ना। हाँ। और तुम भी साथ में स्कूल जाओगी ना इनके। देखी, सब स्कूल जाएंगे। हैं, बाहर निकलो। चलो अपने भाई बहन को जल्दी से दूध दे देती हूँ, चलो ताकि वो स्कूल जाएं। वाओ, नाइस किचन, कितना प्यारा किचन है आपका। अभी ये अनबॉक्सिंग नहीं हुआ है क्या टॉय? नहीं। आज हो जाएगा ना, बच्चों को दिखाएंगे। आप दूध देने जा रही हो बच्चों को? हाँ। अच्छा जाओ दे दो, जल्दी से रेडी कराओ, बच्चों को स्कूल भेजो। मैम इनका वेट कर रही हैं। जल्दी से पियो, जल्दी से दूध फिनिश करो, जाओ स्कूल। पी चुके? अब इनके लिए लंच कौन बनाएगा? मैं। तुम बनाओगी? हाँ। तो कब दोगी? दोपहर में ले जाके स्कूल पहुंचाओगी? हाँ। अच्छा ठीक है, बच्चों को स्कूल भेजो। मेरी केक बना देना। ठीक है, मैं बना दूंगी। क्या खाएगी? केक खाएगी? हाँ। अच्छा ठीक है, केक आ जाएगा। चलो बच्चों को स्कूल भेजो। लो, इसमें लिखना, इस पर वर्ड क्या ना नानी तेरी मोरनी को मोड़ ले गए बाकी, लो तुम्ही। जो बचा था काले छोड़ ले गए अच्छी। अरे नहीं बच्चों, स्कूल जाओ तुम लोग, तभी तो आगे बढ़ोगे। ले लो अपना ट्रक, चलो स्कूल। इसी में पैड रख लो। नानी रुसार सी छोड़ दे, जल्दी से पैसा दे दे तू कंजूसी। नानी तेरी मोरनी को मोड़ ले गए बाकी, जो बचा था काले छोड़ ले गए, छोड़ दे। नानी तेरी मोरनी को मोड़ ले गए बाकी, जो बचा था काले छोड़ ले गए, छोड़ दे। बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं मैम। क्या पढ़ रहे हैं? ओ वाह, ABCD। वीर आप क्या कर रहे हैं? दिखाओ। अच्छा, आज छोटा सा नार लिख रहे हो। अरे वाह, अरे वाह, ABCD लिख रही हो। और आप क्या कर रही हैं मैम? आप ड्राइंग बना रही हैं बच्चों का? अच्छा अच्छा,
जो बचा था काले छोड़ बच्चों की छुट्टी कितने बजे होगी? 2 बजे होगी। बच्चे रो तो नहीं रहे हैं? शैतानी तो नहीं कर रहे हैं? अच्छा ठीक है। बच्चों को खाना देना है? कुकिंग हो गया? अच्छा बड़ी फास्ट हुआ। पक गया खाना? अच्छा बच्चों को खाना देने जा रही हैं आप? जाइए। पैसा दे दे तू कंजूसी रानी तेरी मोड़नी को मोड़ ले गए बाकी जो बचा था काले छोड़ ले गए छोड़ दे छोड़ दे दोनों के लिए खाना ले आई थी? शेयर करके खाएंगे दोनों? अच्छा देखते हैं। ओ खाना खा रहे हो क्या आप लोग? अच्छा क्यों वीर? वीर तुम्हारा पेट भरा हुआ है क्या? अच्छा मैम आपका? अच्छा तो आप लंच नहीं करती क्या? अच्छा बच्चों को होमवर्क क्या देंगी? और A to Z? अच्छा 1 2 3 नहीं पढ़ाएंगी? अच्छा ठीक है। तो कल स्कूल में छुट्टी रहेगा बच्चों? रहेगा छुट्टी? अच्छा मैम आपका भी छुट्टी हो गया? अच्छा गाड़ी चल दी घर के लिए? तो बच्चों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को रूठ नहीं काली लेंगे मुन्ने को मनेंगे हिंदी सो